गाइस देखो, ये तो पुरानी है, तो देखो गाइस, तो गाइस आ जाओ, ये देखो सॉरी, और ये तो आज से निकाले लिफाफा वीडियोस। तो गाइस देखो, ये पुराना हो गया, अब मेरे को देखो तंदला, तो ये न्यू उसिंग मिसिंग है। तो गाइस चलो इसको खोलते देखते हैं। तो गाइस 2 लोग आकर इसको ठीक करेंगे, ठीक है गाइस, चलो इसको खोलते हैं। 2 लोग आ गई है वॉशिंग मशीन को खोल के नहीं, चलो आप देखते हैं हम। हेलो गाइस, ये मैं हूँ, हाय। हेलो गाइस, ये मैं हूँ और मेरे वॉशिंग मशीन है। गाइस देखो, ने प्लेट ला रहे, जो मैं डांस कर लेती हूँ। ये मिसिंग हो गया। ये देखो गाइस, मेरे कितना अच्छा मिसिंग है, कितना अच्छा। तो गाइस देखो, ये तो पुरानी है, तो देखो गाइस, तो गाइस आ जाओ, ये देखो सॉरी, और ये तो आज से निकाले, ये तो पुरानी है, ये तो न्यू वॉशिंग मशीन है। इस पे देखो गाइस कितना बटन है, और ये मेरा साइज पे हो रहा है। तो गाइस देखो, मेरे को बहुत डर लग रहा है, जल्दी इसको बंद दे। तो ठीक है गाइस, तंगला। तो गाइस देखो, ये मैं यहाँ चल गया। तो गाइस ये इतना सुंदर है कि ये नहीं गिरेगा। तो गाइस देखो, इस पे पानी पड़े, इतना पानी हो गया। अब बंद करनी हो। मेरे मिसिंग के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दो। लाइक ही जलाना होगा। यहाँ पे सब बुली जमने पड़ता है। यहाँ पे एक इकोबबल होता है। अब मिसिंग बंद हो गया, आप चालू करते हैं। हेलो गाइस, लाइक सब्सक्राइब ना भूले। ये वॉशिंग मशीन का गिलास है, ये देखो मैं कवर है वॉशिंग मशीन को, इतना बड़े है। ये इस पे बॉल था, इस पे चैन लगा है, ये देखो इस पे बना हुआ है। ये तो नुमाल नहीं है, ये तो इसका गिलास है। देखो ये आवाज नहीं है, ये तो घूम रहा है। मैं भी देख रही हूँ इसको। लाइट जला रहे हो, इस पे कपूर है, मेरे को पता है कपूर है इस पे, मेरे को पता है। ये तो हो गया, खोल देते। क्यों? अरे अरे, इस पे लाइट दो, लाइट दो। ये देखो पानी मिला है इस पे पानी मिला रहा है। ये कितना अच्छा है, मेरे को ब्यूटीफुल लग रहा है। वो देखो, वो नई गायब है, देखो उस तरफ देखो, ब्यूटीफुल। वो गायब है, देखो उसको फेंक दिया, क्योंकि वो तो बचे था। ये तो कितने अच्छे है। ये क्या है? वो लाइट है।